हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम आपको दिखाने वाले हैं LG सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन, जो अभी का सबसे लेटेस्ट और सबसे एडवांस सेमी ऑटोमेटिक में से एक है। तो सबसे पहला अगर हम बात करें, इसमें आपको रोलर जेट पल्सेटर के साथ आपको देखने को मिलेगा, जो कि वॉश क्वालिटी काफ़ी बेटर होने वाली है। और साथ ही साथ इसमें जो सबसे अलग लेकर के आया है, इसमें आपका डबल स्पिन शावर दिया हुआ है। तो आपका कपड़ा का जो रिंस भी होगा वो काफ़ी बेटर होने वाला है। साथ ही साथ इसकी अगर लुक की बात करेंगे तो काफ़ी बेटर लुक के साथ आएगा। सॉफ्ट क्लोजिंग डोर के साथ आपको मिल जाएगा, हाइड्रोलिक है। और साथ ही साथ इसमें आपका 4 वॉश प्रोग्राम के साथ आपको मिल जाएगा। अगर इसकी वारंटी की बात करें तो 2 साल की कंप्लीट वारंटी मिलेगी और 5 साल की मोटर